अस्सलाम वालेकुम मैं यूट्यूब फैमिली उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज एक नई वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूँ। कफ सिरप की का रिव्यू आपको देंगे। और ये बेहतरीन जो है ना कफ सिरप है, 120 ml में ये दस्तयाब है और शुगर फ्री है। और इसकी मार्केट में प्राइस भी बिल्कुल नॉर्मल है। टूस ऑफ कफ सिरप खांसी, खुश्क खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, गले की खराश वगैरह के लिए बेहद मुफीद है। और इसका तरीका इस्तेमाल भी सारा इस पे लिखा हुआ है। बच्चों के लिए सुबह दोपहर शाम 5 मिलीलीटर 1 चम्मच चाय वाला इस्तेमाल करवाएं, और बड़ों के लिए सुबह दोपहर शाम 10 मिलीलीटर 2 चम्मच चाय वाले आप इस्तेमाल करवाएं। और बेहतरीन नताइज के लिए 1 कप गर्म पानी में मिलाकर इस्तेमाल करें। इसका सारा तरीका इस्तेमाल इसके ऊपर लिखा हुआ है। और मार्केट में इसकी प्राइस की बात करें तो 140 रुपये इसकी तकरीबन कोई मार्केट में प्राइस है। और बहुत ही अच्छी कंपनी की ये प्रोडक्ट है, बहुत ही अच्छा इसका रिज़ल्ट है। और अगर आपको खुश्क खांसी है या बलगमी खांसी है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर इसके अलावा आपको नज़ला ज़ुकाम वगैरह है और उसकी वजह से आपका गला वगैरह ख़राब है और गले में खराश वगैरह है आपके, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये बहुत ही अच्छा इसका रिज़ल्ट है, बहुत ही अच्छी कंपनी की प्रोडक्ट है। अगर आपको दमे वगैरह की शिकायत है और उसके दौरान आपको खांसी वगैरह है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दमे के मरीज़ों के लिए ये स्पेशल जो है ना बनाया गया है। और बहुत ही अच्छी कंपनी की प्रोडक्ट है, बहुत ही अच्छा इसका रिज़ल्ट है। मार्केट में बआसानी ये सिरप दस्तयाब होता है। अगर आपको सांस की नाली में खांसी की वजह से इन्फेक्शन वगैरह हो रहा है, सांस की नाली में आपको कोई मसला हो रहा है तो आप उसके दौरान भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपको सांस आने की दिक्कत जो है आपकी दूर कर देगा। और इस फौरी तौर पे आपकी जो बलगम वगैरह है उसको ये खारिज करेगा, बलगम वगैरह को ख़त्म करेगा। और बहुत ही अच्छा इसका रिज़ल्ट है। अगर आपको सांस की नाली में इन्फेक्शन वगैरह है तो आप इसका जो है ना बेफ़िक्र होकर इस्तेमाल कर सकते हैं। 120 ml में ये दस्तयाब होता है। और इसकी 140 रुपये मार्केट में प्राइस है। प्राइस भी बिल्कुल नॉर्मल है, कोई ज़्यादा प्राइस नहीं है। और शुगर के मरीज़ों के लिए ख़ुसूसन अगर आपको शुगर वगैरह की शिकायत है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। शुगर के मरीज़ों के लिए ये शुगर फ्री बनाया गया है। इसको शुगर के पेशेंट जो है ना बेफ़िक्र होकर इस्तेमाल कर सकते हैं। आपकी इससे शुगर जो है ना अप नहीं होगी और शुगर आपकी बिल्कुल लेवल में रहेगी। शुगर के मरीज़ों के लिए ये स्पेशल जो है ना ये सिरप तैयार किया गया है। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद है तो प्यारा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आपके कमेंट से हमें हौसला अफजाई मिलती है। इंशाल्लाह बहुत जल्द एक नई वीडियो लेकर हाजिर होऊंगा। इसके अलावा भी अगर आपको किसी भी मेडिसिन की मालूमात चाहिए हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर दिया करें, उसकी मालूमात आपको फ़ौरी तौर पर मिल जाया करेगी। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।